नमस्कार जय जगन्नाथ। आज आउ गोटे न्यू ब्लॉग को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। चलतु आज ब्लॉग टी स्टार्ट करवा। आम मैंने वर्तमान व्हिस्परिंग पाम बीच रिजोर्ट रू ऑलमोस्ट 1.5 आवर जर्नी खत्म करके आसिलु जांडारी रिवर्स कैप्स। एठी आमे booking.com थ्रू रू बुक करथिलु बोट हाउस कंप्लीट डे पाई, कंप्लीट डे 1 नाइट पाई। तो डिपेंड्स अपॉन आपण बजेट ऊपर डिपेंड करिके एटा 10,000 रु 50,000 पर्यंत बजेट अच्छी। तो आप गले डिटेलिंग देखिपारे। कारण तो बोट हाउस विषय आपको देखे दूसरी फास्ट आमको वेलकम ड्रिंक्स देला जो थे कि देखो आप इनक्लूडेड अच्छी। ए कंप्लीट थिला 1 वेलकम ड्रिंक्स, देन गोटे लंच, देन गोटे डिनर थिला। डिनर रे आपण मझे गोटे गाँ नहीं कि आपण को जीवो से गाँ रे आपण किसी सब जहाँ क्राब वगैरह नवा कथा, क्राब, फिश, प्रॉन, लॉबस्टर से सब को नहीं कि ये देखो तो किचन आपन किचन रे देले। किचन तांकर निजर मास्टर शेफ अच्छी। सी मास्टर शेफ आपन जहाँ टाइप रो जो टाइप रो कहले से टाइप रो आपन को बने के देखो। एटा रूम देखो तो गोटे ब्यूटीफुल रूम आपन जना बोट रे अछि बोली आडा बोट भीतर ही बाथरूम। आमे माने दीटा कपल जाइथिलु तो सेठी आमे 2 BHK बुक नैथिलु। तो हमको ऑलमोस्ट 10,000 14,000 पड़ला। डिस्काउंट रे 10,000 रे हमको मिलथिला। एटा टॉप रूफटा बालकनीटा आपन को बहुत बढ़िया व्यू देखा जीवो कितले बोट मूव करिवो। ऊपर बसिक आप डीजे पाई भी साउंड बॉक्स भी दे थाउछंती। आप रिक्वेस्ट कले सेटा भी देबे। सब बोट गोटे थर स्टार्ट करती 12 o'clock रे से माने इवनिंग रे 5 PM रे गोटे जगार जाकि पहुँचती। देखो एबे स्टार्ट हला। देन 5 PM पहुँचला परे सेठू आपण जहाँ प्रॉन क्राब मु आपन जहाँ कहली से सब नेला परे सेटा मझिरे गोटे जगार पड़ो। एक्चुअली सेठू आप उठेकी किणी आप निजे दे पारे देले। देन से माने आपन तांको मेनू सहित आपन मेनू को एड ऑन करिके देबे। आप डिनर रे सर्व करिवे। एटा व्यू रास्ता सारा आपन बोट चलती गोटा बैकवाटर। एक्चुअली बैकवाटर मीन्स नथिंग बट आपनकर समुद्रर पानीटा ही समुद्र को एटा जाइछि सब केनाल सब नथिंग बट बैकवाटर। आमे गोटे कन्फ्यूजन हेतु बैकवाटर किए ब्लैक वाटर भी कहि देउथिले। तो आमे कन्फ्यूजन हेतु। एटा देखो लंच रे देथिले बहुत बढ़िया खाना देथिले। लंच रो तांकर पूरा ऑथेंटिक खाना। आमे पूर्व शुणिथिलु कि सब नड़िया तेल देथिबे बहुत खराब लागियो टेस्ट, बट ऑसम टेस्ट थिला। वेरी सिंपल बहुत बढ़िया थिला। आपन जदि बोट हाउस आपन जदि बजेट आउ टिके अधिक अछि देन आपन 2 बेड रु आरंभ करके 10 बेड पर्यंत बुक करि परिबे। 60,000 रे 10 बेड भी आपन मिलिबो। 4 बेड जदि आपन चाहछन 22,000 रे मिलिबो। तो आपन को डिपेंड्स अपन बजेट ऊपर आपन को सब डिपेंड करिवो। ये पिला माने खेली परिबे। साउंड बॉक्स भी अच्छी आप गीत शुणी पारे। बहुत रास्ता सारा आप फोटो उठेकी जापरेंगे। बहुत बढ़िया व्यू थिला। आपण मैंने एक्चुअली रास्ता देखिए गला बेलू को आपन को बहुत सारा व्यू पॉइंट देखा मिलो। आमे जो नेटवर्क थ्रू रे हमें बुक करथिलु तांकर फाइनल डेस्टिनेशन गोटे लोकेशन थिला। से लोकेशन रे ही सब जति बोट हाउस सब फाइनल डेस्टिनेशन से मानकर टाइम फ्रेम थिबो कि 5 PM सुधा समस्ते जाइए सेठी होल्ड करियो। तो आमे भी से डेस्टिनेशन को जाउछु। आपन थ्रू आउट द वे रे बहुत सारा गाँव रो सब आपन को से माने कहिबे गाइड करंती। टूरिस्ट माने जो बसी थांती से माने गाइड करंती। सेथिरे बोट रे जनरली 2 जण ही राति रे रुहंती बोट रे। आ बहुत सेफ एटा किंतु बोट हाउस प्योरली सेफ। सेथिरे 2 जण ही रही थाउचंती। तो आपन गोटे मास्टर शेफ आ गोटे ड्राइवर।
एटा देखंतु बोट हाउस आसी गोटे जगार जाकर हल्ट है फाइनाल हल्ट होता नाइट एम स्टे करेंगे 5 PM रु राति किंतु एमनकर रूल्स रेगुलेशंस टिके एठू स्टार्ट हो एक्चुअल प्रोब्लेमेटिक आमर तांकर रूल्स कौन ना 5 PM टू 9 PM पर्यंत एसी लगनी कहीं से जेनरेटर रे चालू करता आ जो जगार रखी से जगार बहुत सारा प्रॉब्लम मस्किटो पूरा गाँ कम्प्लीटली गाँ भी बहुत भल था गाँ बट आपन कहींपारे से जगार मस्किटो किसी फैसिलिटीज नहीं किसी आपको मिलनी तो आपको रिकमेंड करी जदि आप नाइट से स्टे कर देन मशा धूप वगैरह गुड नाइट लिक्विड वगैरह आप नहीं साथी जाता ना बहुत प्रॉब्लम सफर कर पारते। मु रिकमेंड करी आपको नाइट स्टे अवॉइड करंतु डे वाइज कंप्लीटली बुक कर दियंतु कंप्लीट डे को देन एंजॉय करंतु कंप्लीट सीनरी को अलोंग विथ केरला रो ऑथेंटिक खाना दी बेस्ट बहुत असम थिला आपण एंजॉय करंतु। आ जदि आपण स्टिल आपण जदि भाबुचंती कि नाइट स्टे करियो बोली देन आपण 2 to 3 कपल एटलीस्ट आसंतु देन आपण एंजॉय कर फुल्ली। Wow, just wow. The taste of Kerala, Prawn, awesome. chicken, Juicy, nice, fresh, amazing. chicken, Chicken I still not tried. Let me try. Wow, the way they made it, the aroma is awesome. It is juicy. They put that little coriander leaf and the spices of Kerala. It's amazing. next please. Fish already finished. This is amazing. Nice. First I try that. Trust me, the best thing you can try in Kerala Boathouse is non-veg and eat as much as you can. And you? It's busy. She's busy eating food. I'm so- busy eating food. Can you see? Almost everything finished. And the second round is getting started. And Chicken you? already finished. Prawn is not there. We'll eat. ये आम मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करके बाहर आउ गोटे डेस्टिनेशन को चलतु देखा आउ गोटे न्यू ब्लॉग रे। नमस्कार, जय जगन्नाथ।